नमस्ते दोस्तों, मैं श्वेता सिंह। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल गार्डनिंग विद श्वेता में। कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होगे, मस्त होगे, व्यस्त होगे, क्योंकि व्यस्त रहना चाहिए। व्यस्त रहने से हमारे दिमाग में कोई भी फालतू चीज़ें नहीं आती हैं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो नहीं लेके आ पा रही हूँ, क्योंकि मैं अभी बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ। तो इसलिए आज मैं आप लोगों को जल्दी अपना गार्डन टूर करा दूंगी और दिखा दूंगी कि मेरे गार्डन में अभी कौन कौन से फ्लावर्स आए हुए हैं। तो दोस्तों, चलिए आप मेरे गार्डन में घूमिए और इन्जॉय कीजिए इस प्यारे प्यारे फ्लावर्स के, है ना। पता है, मैं इतनी जल्दबाजी में आज की वीडियो बना रही हूँ कि क्या ही बताऊँ। मतलब जब मैं वॉइस ओवर करने बैठी ना, तो मैं भूल गई कि मुझे रिकॉर्डर भी ऑन करना है, और मैं 3-4 मिनट बस ऐसे बोलती चली गई और रिकॉर्ड भी नहीं हुआ। चलो कोई बात नहीं दोस्तों, तो आप म्यूज़िक के साथ मेरे गार्डन को एंजॉय करें और आप देखें कि अभी मेरे गार्डन में कौन कौन से फ्लावर्स हैं, कौन कौन से प्लांट्स हैं, कौन कौन से वेजिटेबल्स हैं, और म्यूज़िक के साथ आप एंजॉय करें। और अगर मेरी वीडियो या मेरा चैनल आप लोगों को पसंद आ रहा हो, किसी भी प्लांट के बारे में आप लोगों को जानना हो, तो दोस्तों आप बने रहें गार्डनिंग विद श्वेता में। इस चैनल पर आपको प्लांट रिलेटेड, फर्टिलाइज़र रिलेटेड सारी चीज़ें, सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना और हाइप ज़रूर दीजिएगा। आप लोग अपना सपोर्ट इसी तरह से बनाए रखिएगा दोस्तों। तो चलिए एंजॉय कीजिए।